नाम मगरे है। मेरा वज़न पहले 77 किलो था। कृषि योगा लेवल शैलेश जी राठौड़ इनके साथ करने के बाद में मेरा आज 10 तारीख को वज़न 70 किलो है, यानी कि मेरा वज़न 7 किलो कम हुआ। नाम जितेंद्र दुसाने है। मेरा नाम जितेंद्र दुसाने है। मैं महाराष्ट्र से रहने वाला हूँ। मैंने अभी श्री श्री योगा लेवल 2 एक कोर्स किया है। तो मुझे बचपन से सांस लेने में बहुत दिक्कत होती थी। मैं पूरी तरह ब्रीदिंग नहीं कर पा रहा था, लेकिन ये कोर्स करने के बाद मैं सांस पूरी मेरी ले पा रहा हूँ और इसकी वजह से मेरा वेट 4 किलो कम हो चुका है। पहले मेरा वेट था 64, अभी है 60। मेरा नाम माधुरी रंजित बेनी है। मैंने अभी योगा लेवल 2 किया शैलेश जी राठौड़ जिसे मेरा वेट 5 किलो से कम हुआ है। मेरा पहला वेट 73 किलो था और 65।